ये मेरा चैनल है, मैं उस पर डालूंगा कहूँगा मक्का का बाजार। ये प्राइस कितनी है इसकी? 250 का कन्वर्ट करके बताओ। 250 250 रियाल। 250 ये पाकिस्तानी कितने हो गए सफ़र तो? यानी 2200 का 5000 और 50 रियाल का यानी 40, 5040 तकरीबन इसी तरह टाइप के अकॉर्डिंग। और 5040 रुपए। सही है ना? हाँ हाँ। और ये कितने के? 70 रियाल है। अच्छा ये जोड़ा है। जोड़ा गाफा से। हाँ ये पाकिस्तान में भी तकरीबन इसी तरह है। ये यानी शॉप है। 1500 का हो जाएगा। ओके गाइस, ये आप देखें मक्का की बर्ड मार्केट। हर किस्म की चीज़ खाने पीने की। نكم على خلاص خرج رجال يا طيب. ये फिश का फूड, ये टॉयज। आपको कबूतर अच्छे लगते हैं? نكم على خرج رجال يا طيب. ريال 800 रियाल को ज़रा कन्वर्ट करें, कितना आ गया? 800 रियाल 30 का हिसाब लगाएं। कैलकुलेटर रखेगा था 20 नहीं है 27 का 28 का था। 21,600। ये थोड़ा सा सस्ता है। पाकिस्तान में ये तकरीबन आप देख सकते हैं कि कितने बहुत से टॉयज़ हैं बर्ड्स के। ये इसका शॉपकीपर सारी खूबसूरत। अब हम आपको कुछ ज़्यादा खूबसूरत बर्ड्स की तरफ लेकर जाते हैं। हियर इट इज़, वाओ। इसका ये हाइब्रिड है, मकाओ। मकाओ बोलते हैं इसको, मकाओ। ये है कौन सा? ये स्कारलेट मकाओ, स्कारलेट तो नहीं, रेड एंड ग्रीन मकाओ का कोई हाइब्रिड लग रहा है। ये ब्लू एंड गोल्ड मकाओ है, ब्लू एंड गोल्ड मकाओ। ये मैंने पाकिस्तान में पता किया था, इसका पेयर जो था 3.5 लाख का था। 3.5 लाख का पेयर। वो अमेज़ॉन है, वो वाला। हेलो हेलो। ये वाइट रिंग नेक है। हाँ, वाइट रिंग नेक। इनमें सबसे खूबसूरत ये वाला है, वो भी। ये सीटियाँ ये मार रहे हैं ऊपर, वो देखो वो बैठा मार रहा है। ये मोल्टिंग कर रहा है, मोल्टिंग। मजा आ रहा है से।
अच्छा लगेगा उसे। वीडियो बना जो क्या करो बेचारे को देखो जरा कैसे बैठ गए। ये दोनों भाई हैं, क्या चीज़ है? इनका ताल्लुक कोयटा से है। ये मक्का में ही पैदा हुए हैं और यहीं बड़े हुए हैं और ये टूर गाइड है मेरे ट्रिप के अंदर। मक्का की आप देख सकते हैं बर्ड मार्केट कितनी ज़बरदस्त है। ये हमारे लिए रोल मॉडल होना चाहिए। ये सेनेगल पैरेट्स का पेयर है माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत। और ये आप देख सकते हैं खाने पीने का सामान सब। कीमत 400-500 रियाल का है भाई यहाँ पे पाकिस्तान। 450, ये कोई 10,000 से तकरीबन ऊपर जा रही है बात। आपने अगर पाकिस्तान से कहीं एक्सपोर्ट करने हो तो आप लोग मक्का एक्सपोर्ट कर लें। कम है यार 250 का है। कितने हो गए? एक दाना वही हिसाब हुआ 5,040, 5,050। हाँ पाकिस्तान में उर्दू आती है। हाँ पाकिस्तान में ना जो बोल सकता है ना वो तकरीबन 6,000 का इस तरह मिलता है, लेकिन वो लोकल बर्ड है ना यहाँ का। ये आप लोग मक्का में मंगाते हैं, पाकिस्तान में और इंडिया में ये ऐसी उड़े होते हैं इधर उधर ना। ये लोग ज़्यादातर बाहर से पकड़ते हैं। हाँ बांग्लादेश में भी बहुत ज़्यादा है वो भी। और इसमें बड़े साइज़ का जो अलेक्जेंड्राइन होता है बड़े साइज़ का। हाँ बजीज। हाँ ये लव बर्ड्स, ये वाले बर्ड डरते हैं, हाँ डरते हैं। काटे ना। खैर नहीं काटते। ये भी मेरे पास एक था, मुझे एक ने तोहफा दिया था। ये फिंचेस हैं, ये बहुत खूबसूरत है। ये अब मैं रखूँगा पाकिस्तान जाके। ये फिंचेस किस तरह यहाँ पे बिकते हैं? 50 रियाल। 50 रियाल के दो। हेलो इसे तो ये अस्सलाम वालेकुम। अना मिनल पाकिस्तान यानी वीडियो जाए 50 रियाल 50,000 50,000 कन्वर्ट करो कितना बनता है? ये मैंने पाकिस्तान, ये मैंने ज़िंदगी में पहली बार देखा है। ये मैंने पाकिस्तान में कभी नहीं देखा। कन्वर्ट बाद में करेंगे, मैं वीडियोस के नीचे प्राइसेस लगा दूँ। हेलो इसकी बहुत तेज़ बीक होती है।